हेलो गाइस, आज हमारा पास आया है एक R15 बाइक। तो इस बाइक का दिक्कत है इंजन लेके, इंजन से नॉइस कर रहा था घट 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 करके। तो आप लोग को दिखाऊंगा क्या नॉइस कर रहा है। ठीक है, हम लोग इधर खुल चुका, थोड़ा थोड़ा करके खुल दिया हूँ भाईजान, इधर खुल रहा हूँ अभी। तो आप लोग को साथ शेयर करूंगा इसका नॉइस क्या है। ठीक है, तो आप लोग पहले इधर गौर कीजिए। खोल दिया हूँ और इधर अच्छा से क्लास साइड को खोल दिया हूँ। खोलने के बाद भी नॉइस कर रहा है। तो ये किस चीज का नॉइस है आप लोग को बताऊंगा। इसका गाड़ी से इतना ऑयल निकला है, 100 ग्राम भी नहीं होगा, 50 ग्राम होगा। तो इधर ऑयल लगता है 800 से 850 ml ऑयल लगता है। ठीक है, तो ये इतना ऑयल रहेगा तो कैसे गाड़ी चलेगा, इसलिए इसका इंजन का तेल लग गई। तो इसको आज सो फाइनली गाइस हम लोग इंजन को उतार दिया हूँ और इधर आप लोग देख ही सकते हो इंजन को डिसेंबल कर दिया हूँ। तो इधर आप लोग देख ही सकते हो गाइस, इंजन सीज हो चुका है पिस्टन, इसलिए खस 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 करके आवाज कर रहा था। तो हम लोग ब्लॉक किट नया डालूंगा। ये इंजन पहले एक बंदा खुला था, तो खुलने के बाद इधर ये टूट गया है। आप लोग देख ही सकते हो, ये स्टापर मोटर है। ये स्टापर मोटर का पुश करने के लिए ये पुश रॉड होता है। ठीक है, तो ये चीज काम करता है जब भी ज्यादा इंजन हीट होता है। तो इधर पुश रॉड का ये हिस्सा टूट गया है। इधर आप लोग देख ही सकते हो, इधर टूट गया है और इस चीज टूटा है, आप लोग को दिखाऊंगा। ये हेड कवर टूट गया है पूरा, ये हेड कवर इधर लगेगा। तो ये टूटने के बाद थोड़ा दिक्कत होगा। इधर ऑयल सील लगता है, ऑयल सील भी खराब हो चुका है, इधर ऑयल आ गया। ठीक है, देखिए गाइस कितना गैपिंग हो चुका है टूटने के बाद। तो गाइस इधर हम लोग पिस्टन नया डालूंगा और सिलेंडर किट नया डालूंगा और इधर इसको अच्छा से फिटिंग करूंगा। जो होगा आप लोग को साथ शेयर करूंगा। तो ये वीडियो इतना ही, नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतजार करना।